क्या बोला तूने? 7 दिन तक तुझे इसी गांव में रहना पड़ेगा। कहाँ है क्या क्या कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? तेरा बेटा? कहाँ है तेरा बेटा? कहाँ है? और मुझे खत्म करने के लिए 7 दिनों तक इंतजार करने की जरूरत नहीं है। मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं। और वो जो लाल वाला बटन है उसमें भूकंप लेके आओ या फिर भूचाल, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।